अन्य पार्टियां, विपक्ष की पार्टियां उनको अनर्गल वार्तालाप करके और माहौल को खराब करना चाह रहे हैं। जेपी नड्डा साहब आज इंदौर आ रहे हैं। जेपी नड्डा साहब इसलिए आ रहे हैं कि वे उन भारतीयों से जो सिख और मुस्लिम और सिंधी समाज के हमारे इंदौर में निवास कर रहे हैं उनसे संपर्क करेंगे। उनको उनके माध्यम से नागरिकता बिल विधेयक जो आया है उसकी वस्तुस्थिति क्या है। कोई भी ऐसा काम नहीं है जिसमें हम हिंदुस्तान के नागरिक बनने से हमारे दूसरे जो हमारे निवास कर रहे हैं भारत देश में, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे ईसाई हो, सिख हो, जैन हो, उन्हें बेदखल करने वाली कहीं से कहीं तक बात नहीं है। लेकिन समझाया गलत जा रहा है। इसलिए आज नड्डा जी पूरे विशेष करके पूरे भारत देश में आज रैलियां हैं और भारतीय जनता पार्टी उस विधेयक को समझाना चाहती है अपने नेताओं के माध्यम से कि हमने उस विधेयक को लाकर इस भारत देश में हमारे इस देश के भारतीय जो अन्य देशों में है, जैसे पाकिस्तान है, अफगानिस्तान है, बांग्लादेश है, तो वहाँ पर जो निवास कर रहे हैं उन्हें हम नागरिकता दें। जिस प्रकार अभी बहुत सारी बात आपने सुनी होगी कि जो अन्य देशों में हमारे भारतीयों के साथ ऐसा काम हो जाता है कि जो हम लोग यहाँ पर हिंदुस्तान में रहकर अन्य किसी के साथ भी ऐसा नहीं करते। लेकिन कुछ बातें इस तरीके से हुई हैं जिससे हम अपने देश के नागरिक का अधिकार उसको देकर उसकी रक्षा कर सकें, उसकी सुरक्षा कर सकें। इसलिए जेपी नड्डा साहब आज यहाँ इंदौर आ रहे हैं और उनके आगमन पर, प्रथम आगमन है उनका और राष्ट्रीय अध्यक्ष है, कार्यवाहक अध्यक्ष है। हमारा भी दायित्व है, हम पार्टी के वे कार्यकर्ता हैं जो पार्टी को हमेशा हर स्वागत समारोह हो, चाहे पार्टी की बैठकें हो, सब में हमारे सभी कार्यकर्ता उपस्थित होते हैं। नड्डा जी आज रविवार के दिन यहाँ पर उपस्थित हो रहे हैं, तो उनके स्वागत के लिए सभी कार्यकर्ता जब हो जाती है, जब वो देश के लिए आ रहे हैं, जो हमारा बिल है नागरिकता उसके लिए आ रहे हैं। हमारे जो 5,000 शरणार्थी जो इंदौर में है, आज उनका सदस्यता देने के लिए, मतलब नागरिकता देने के लिए वो इंदौर आ रहे हैं। कहीं ना कहीं जो विपक्षी पार्टियां हैं वो लोगों में, जनता में माहौल खराब कर रही है। ये मुस्लिम समाज के लिए, ये मुस्लिम समाज के लिए गलत है। कौन बोल रहा गलत है? सभी को सम्मान मिलेगा तो इस देश में रहेगा। और साथ साथ में जो अल्पसंख्यक दूसरे देश में जो शरणार्थी आए हैं हमारे यहाँ पर, उन पर कहीं ना कहीं अत्याचार हुए हैं देशों में। उन्हीं को देखते हुए मोदी सरकार ने ये जो नागरिकता बिल लेके आए हैं, इसमें जो हमारे हिंदू भाई हैं, पारसी भाई हैं, सिख भाई हैं, ईसाई भाई हैं, ये जो सारे लोगों को नागरिकता मिल रही है। और इसमें ऐसा तो है नहीं कि हम मुस्लिम भाइयों को यहाँ से भगा रहे हैं। जो यहाँ है इस देश का है वो रहेगा, चाहे हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, पारसी हो, कोई भी हो। तो कहीं ना कहीं मैं अपने भाई से मैं कहना चाहूँगा कि आप विपक्षी पार्टियों के कहने पर या उनके बरगलाने पर आप ऐसा विरोध ना करें, क्योंकि ये बिल हमारे लिए, हमारे देश के लिए, हमारे देश की राष्ट्रीय एकता के लिए बहुत अच्छा है। इसलिए हम सभी आज नड्डा जी का इसलिए स्वागत कर रहे हैं कि जो नागरिकता बिल है और हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, इसलिए हम बहुत ही उत्साह है। इंदौर के कार्यकर्ताओं में बहुत उत्साह है। जनता को जो समझाएंगे, मुख्य उद्देश्य ये, क्योंकि जनता को हर जगह अन्य विपक्षी पार्टियां भ्रमित कर रही हैं। बाकी कुछ इस विधेयक को पूरे ध्यान से पढ़ा जाएगा और ध्यान से उसको देखा जाए, उसमें कोई भी ऐसा अनुच्छेद नहीं है कि जिससे हम अपने हिंदुस्तान में रहने वाले किसी भी संप्रदाय के व्यक्ति को यहाँ से बेदखल करें। क्योंकि हमें हमारे नागरिक जो बाहर हैं, जो विदेशों में, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, वहाँ पर जो निवास कर रहे हैं हमारे नागरिक, उनकी हम सुरक्षा कर सकें, यह हम उनको नागरिकता देकर। सिर्फ इतना है, कोई ऐसा कानून नहीं है। अच्छा, एक बात और भी गृह मंत्रालय ने फाइनल कर दिया है परसों और आज 11 बातों के माध्यम से, और सरकार को भारतीय जनता पार्टी ने इस विधेयक के बारे में बताया है
है कि कोई भी उन्हें वंशावली लाने की जरूरत नहीं है। जिस प्रकार बताया जा रहा है, मुस्लिमों को भड़काया जा रहा है, ईसाइयों को भड़काया जा रहा है कि आपको आपके जन्म की वंशावली लाना पड़ेगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। यदि वो यहाँ रह रहा है और हमारे बीच में शरणार्थी के रूप में आकर हिंदुस्तान की नागरिकता उसको प्राप्त कराने का भारतीय जनता पार्टी के घोषणा पत्र में दृढ़ संकल्पित व्यक्त हुआ था, वादा था, उसको हमने निभाया है और वह पूरा करने का इसमें कोई भी देश का नागरिक भी भ्रमित न हो, ऐसा हम लोगों का प्रयास है। और हमारे वरिष्ठ नेता जो आए हैं यह भी यही बताने आए हैं, भगवान हम तो यह चाहते हैं इंदौर में जैसे शांति बनी हुई है। सभी समुदाय के जन समुदाय से मेरा निवेदन है, संप्रदाय से निवेदन है कि कोई भी इन अन्य बातों पर भड़कावे में न आए और राष्ट्रीयता का ये जो नागरिक बिल आया है इसको पूर्णतः समझकर और अपने परिवार में, अपने समाज में सौहार्द का वातावरण बनाए। इस हिंदुस्तान में जिस प्रकार भारत माता को जंजीरों से विमुक्त किया है, उस प्रकार कोई भी ऐसा कानून भारतीय जनता पार्टी अपने संस्कार में नहीं लाएगी जिससे कि इस हिंदुस्तान के नागरिक को नुकसान हो। हम सुरक्षा करेंगे, सुरक्षा करने का हमारा धर्म है और हम सुरक्षा करते हैं। जैसा कि आपने देखा कि जो शुक्ला जी ने हमें बताया है, ये नड्डा जी के आने का एक ही उद्देश्य है कि जो यहाँ का माहौल है, जैसे अलग जगह का जो माहौल, उसी तरह इंदौर में वो माहौल पैदा ना हो, इंदौर में सिर्फ शांति का माहौल बना रहे। उनका आने का यही उद्देश्य है। और क्या है नागरिकता क्या चीज़ है वो सब समझाने के उद्देश्य से ही आज उनका नगर में आगमन हुआ है और इसलिए ही ये नड्डा जी हमारे बीच में ही पधार रहे हैं। और इसलिए भाजपा आप देख रहे हैं किस तरह से जोश है और उसी जोश के साथ उन्होंने ये सब संबोधन किया है, उनका आगमन कराया कि यहाँ इंदौर शहर में सिर्फ शांति का वातावरण बना रहे। ठीक है, धन्यवाद।